तो गाइस आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक मज़ेदार नाइट्स को आप देखना चाहेंगे। उसमें तो वो नहीं खरीदना पड़ता है, वो ऑनलाइन में ऑर्डर दोगे तो फिर आ जाएगा। देखना है आपको, ये देखिए, वाह देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, बस कैमरा को देखिए, किससे बच्चे ने ट्राई किया है। और दोस्तों मैं आप इसको खोलने वाला हूँ, आप देखिए। तो कैसे खोलते हैं इसको दोस्तों, मैं तो खोलने का बटन ढूंढ रहा हूँ, मिल गया दोस्तों। ऐसे आपको इसे खोलना होगा। दोस्तों देखिए, इसमें साइड में ये भी है, ये वहाँ पर लगाना पड़ता है और इसमें एक काला काला निशान भी होता है। ये खरीदा है हमने। अगर आप भी ये खरीदना चाहते हैं तो आपका दांत नहीं चाहिए, आपका उंगली से ऐसे करना होगा तभी काला हो जाए। ये देखिए दोस्तों, रुकिए दोस्तों, ये रॉबर्ट भी फ्री है। देखते हैं कैसे खेलते हैं इससे, हम जरा खेल के देखते हैं। हाँ, बहुत मज़ेदार है ना दोस्तों। तो फिर ये देखिए, ये 2 टाइप की बैटरी चाहिए हमें दोस्तों। इसे लगा देते हैं ऐसे, इसको, इस बैटरी को यहाँ पर, हाँ नहीं यहाँ पर, सॉरी दोस्तों, आपको ये नहीं लगाना है क्योंकि आप भी हमारी तरह वीडियो कर सकते हैं इसको खरीद कर। इसे मैं ही खोल सकता हूँ और कोई नहीं खोल सकता, इसलिए इसको बहुत जोर लगता है। देखना चाहेंगे दोस्तों, यह जो बटन है ना, इसे इस कलर से आपको ऐसे पकड़ना होगा। मुझे बहुत गरीब देखा आपको, आप मुझे बहुत दूर देखा दोस्तों। तो फिर यह देखिए रोबोट, इसको हम ऐसे पेच मारेंगे, पेच कर ऐसे फिर दोस्तों इसे लगाना, देखना चाहेंगे दोस्तों। दोस्तों इसको लगा देते हैं। चलो रुकिए दोस्तों, बहुत जोर लगता है, मैं आपको सब खाता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं तो इसको खोल नहीं सकता अभी। दोस्तों दिखाते हैं हम आपको ट्रेलर देखना चाहेंगे दोस्तों। ये देखिए कितना सुंदर घर है ना हमारा। फिर आपको दिखाता हूँ दोस्तों, तो पहले पैच खोलना हुआ, वरना ये अच्छे से दिखेगा नहीं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों बाय बाय। तो दोस्तों हम फिर मिलते हैं, बाय बाय।